क्या आपने कभी सोचा कि हमें हिचकियाँ क्यों आती हैं? दरअसल हमें बचपन से ही बताया गया कि हमें हिचकियाँ किसी के याद करने की वजह से आती हैं, लेकिन ये बात गलत है। असल में हिचकियाँ आने की सबसे बड़ी रीजन डायाफ्रेम है, जो कि लंग्स के नीचे होता है, जिसे सांस लेने और छोड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। क्योंकि जब हम ज्यादा खाते हैं तो पेट भर जाने की वजह से डायाफ्रेम अटक जाता है और सांस फूलने से हिचकियाँ आती हैं। या फिर एक और रीजन ये भी है कि जब हम बार बार सांस से ज्यादा हवा अंदर खींचते हैं तो गले में मौजूद ग्लोटिस नाम का मसल बंद हो जाता है, जिससे हमें सांस लेने में प्रॉब्लम होती है और ऐसी आवाज सुनाई देती है।